हे गाइस, तो कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का एक बार और हमारे चैनल पर। और आज हम करने वाले हैं इस पूरे सिस्टम का साउंड टेस्ट। बचा मेरा ब्रोकन हार्ट और ये ब्रोकन फोन जो किसका है पता नहीं, पर इसका वॉइस नोट वाह, मेरे शो में मेरा साथी बन गया। एक्सक्यूज मी। High frequency. Mid frequency. Low frequency. ये तो टेस्ट हो गया कि इसका क्लियर साउंड है। वूफर वाला भी मैंने चेक करा दिया था, फिर से चेक करा दे रहा हूँ। ये पूरा जो टेबल है पूरा वाइब्रेट कर रहा है अभी। Twerk it, baby.
पूरा टेबल वाइब्रेट कर रहा है। तो बस अब यहीं पर हम इसको एंड करते हैं इस साउंड टेस्ट को। तो आप बताइए कि आपको कैसा लगा। ये वाला मैं आपको इधर से इसका फेस दिखाता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि ये किस तरह का इसका फ्रंट का डिज़ाइन है, जो कि वूफर का डब्बा है, जो कि इसी में सारा सिस्टम है। स्पीकर 4 अलग से हैं, तो काफ़ी सुंदर सा ये लाइट वाला डिज़ाइन है। तो अब आप देख सकते हैं आपके सामने की तरफ ये है वो मेन चीज़, और ये उसके साथ में 4 स्पीकर्स। अब यहाँ पर आप इस वाले को सामने में चारों को रखेंगे तो फिर वो वाला फील नहीं आएगा। इस चारों को अलग अलग कोने पे सेट करो, और इसको अगर ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं। और उसके बाद जब आप इसको सुनेंगे तो 3300 रुपये में गर्दा साउंड सिस्टम हो जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से बाई कर सकते हैं। एक चीज़ और, अगर आपको इसका अनबॉक्सिंग देखना है या फिर रिव्यू देखना है, रिव्यू तो आपने देख लिया साउंड टेस्ट करके, अगर आपको इसका अनबॉक्सिंग वगैरह देखना है तो फिर आप हमारे अनबॉक्स ब्लेड चैनल पे जा करके देख सकते हैं। उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। फिर मिलते हैं, बाय। तो ये जो चारों स्पीकर्स हैं इनको हम डिस्कनेक्ट कर दे रहे हैं ताकि मैं 100% बेस मैं आपको टेस्ट करवा सकूं, क्योंकि इन स्पीकर्स के साथ में पूरा वॉल्यूम कर पाना मतलब नामुमकिन सा है हमारे एरिया में, क्योंकि पड़ोसी पहुंच जाएंगे फिर। तो मैं आपको अब इसका बेस टेस्ट करवाता हूं एक पेपर से।